हे गाइस, वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। तो गाइस, आज मैं लेके आया हूँ एक नया वीडियो जिसमें हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक कीबोर्ड का। ठीक है, हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक कीबोर्ड और रिव्यू करेंगे। ठीक है, ये हमें कोई कंपनी नहीं भेजा, ये हम खुद पैसे से अपने पैसे से मार्केट से मैं खरीद लाया हुआ आज। ठीक है, वो ये है, मैं दिखा सकता हूँ यहाँ पर, ये है वो कीबोर्ड। ठीक है, ये वाला है, आप देख सकते हो ये कौन से वाला ब्रांड का है, प्रो डॉट मिनी कीबोर्ड है। ठीक है, अब यहाँ पर भी देख सकते हो मिनी कीबोर्ड है। ठीक है, और यहाँ पर मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको। हाई परफॉर्मेंस लो प्रोफाइल कीज, प्लग एंड प्ले मल्टीमीडिया फंक्शन कीज। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, इसके प्राइस भी देख सकते हो। ठीक है, मैं प्राइस को थोड़ा जूम आउट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो ब्लैक कलर का है। ठीक है, और यहाँ पर फंक्शनलिटी देख सकते हो आप। तो ये आपको मिल जाएगा अमेजॉन, फ्लिपकार्ट। ठीक है, और ये इसका जो OS सपोर्ट करता है वो वाला ये वाला है विंडोज़। ओपन करेंगे तो आपको मैं दिखाऊंगा कुछ इस तरीके का है कीबोर्ड हमारा। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से पैकिंग आता है, पैकिंग होके आता है। ठीक है, तो हम इसको भी निकल देते हैं। अभी निकल देने के बाद कीबोर्ड का कुछ इस तरीके का है, मैं इसको भी साइड में रख देता हूँ। तो साइड में रखने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर कीबोर्ड जो है हमारा बिल्कुल। तो हम इसको डायरेक्टली प्लग इन करेंगे हमारा जो PC है, PC में। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो पसंद आए और भी हमारा चैनल भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। यहाँ पर आपको मिल जाता है ये वाला यूज कोड। ठीक है, मेल वाला। तो डायरेक्टली हमारा जो कंप्यूटर है या फिर PC है इसमें कनेक्ट कर देंगे। और आप यहाँ पर देख सकते हो जो लाइट है वो ऑन हो चुका है। ठीक है, तो वही हम डायरेक्टली कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं। कंप्यूटर स्क्रीन पर जाने के बाद आप डायरेक्टली यहाँ से क्लिक करेंगे, नोटपैड को ओपन कर देंगे। ठीक है, और इसका जो कीज़ है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है ये वाला की। और इसका जो वायर निकल करता है वो भी बहुत अच्छे क्वालिटी का है। मैं थोड़ा दिखा रहा हूँ आपको। आप देख सकते हो वायर भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो अभी हम देखेंगे। ठीक है, आपको ये अमेजोन पर या फिर फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा, आप बाहर से जाकर परचेस कर लेना। अब मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ठीक है, मेरे को तो बहुत अच्छा लगा ये वाला कीबोर्ड, मिनी कीबोर्ड है। आप कहीं भी ले जा सकते हो अपने जो बैग है, बैकपैक में घुसा के। ठीक है, और यहाँ पर फंक्शन भी दिया गया है। यहाँ से सब कुछ मेंटेन कर सकते हो। यहाँ पर यहाँ से वॉल्यूम ऑन ऑफ कुछ भी सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा आपको। तो आप देख ही सकते हो इसका जो ब्रांड है प्रो डॉट। तो मैं फिर से एक बार दिखा देना चाहता हूँ वो वाला। आप देख सकते हो यहाँ पर। ठीक है, ये मेरा छोटा सा एक कंप्यूटर है, छोटा सा एक PC है। आप देख सकते हो छोटा सा, बहुत ज़्यादा छोटा। तो यहाँ पर आपको वारंटी भी मिल जाता है 1 ईयर का। और आपको मैं फिर से एक बार दिखा देता हूँ टोटल। ये इंडिया का प्रोडक्ट है। ठीक है, इंडिया का प्रोडक्ट है। और यहाँ पर भी थोड़ा मैं जूम आउट करके दिखा देता हूँ फोकस करके। दोस्तों, हमारा कीबोर्ड और अनबॉक्सिंग कुछ इस तरीके का है। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना हमारे चैनल को, वीडियो को। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आगे आने वाले ऐसे ही कुछ अमेजिंग चीपेस्ट प्राइस का अनबॉक्सिंग के लिए। ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो में इतने। फिर से एक नया वीडियो लेकर आऊँगा, धमाका मचाएंगे। ठीक है दोस्तों, बाय बाय।